तुम मटेरियल से ऐसी एक चीज बनाओ। समझ गया। अब ये काम तुम संभालो, तब तक मैं ऐसा करता हूँ, ऑनलाइन ग्रोसरी से इक्विपमेंट्स और सीजनिंग्स खरीद लेता हूँ। ये परफेक्ट है। इससे मीट में हीट ट्रांसफर नहीं होगी। तुम्हारा शुक्रिया सुई। मुझे खुशी हुई। तो चलो रेसिपी शुरू करें। पहले हम और मीट का कीमा बनाएंगे इस मिथरिल मीट ग्राइंडर में। फिर व्हाइट शीप इंटेस्टाइन्स को पानी में डालकर उसका नमक निकालेंगे। मीट को ठंडा करने के लिए उसे बर्फ के पानी में डालकर उसके अंदर डालेंगे शक्कर, नमक और थोड़ी काली मिर्च का पाउडर। फिर इन सबको हाथ से अच्छी तरह मिला लेंगे। बहुत ठंडा है।